अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरा नाम मोहम्मद अज़ीम है और मेरी वेबसाइट है bahriatown.karachi.pk। ये इस वक्त मैं खड़ा हूँ जिना एवेन्यू कमर्शियल के ऊपर। ये जो सामने आप रोड देख रहे हैं ये जिना एवेन्यू कमर्शियल है। ये जो आप ट्रैफिक का फ़्लो देख रहे हैं जिना एवेन्यू कमर्शियल है। और ये जो सामने वाला एरिया है ये प्रीसेंट 15, वो जो आप दूर से घर बनते हुए देख रहे हैं ये प्रीसेंट 27। ये जो सामने डेवलपमेंट हो रही है ये प्रीसेंट 27A। और ये वाला जो एरिया है ये है प्रीसेंट 12 यानी कि अली ब्लॉक। तो इस वक्त मैं बिल्कुल वस्त में खड़ा हूँ और ये 17th एवेन्यू है। ये जो एवेन्यू जा रही है ये जो आप देख रहे हैं ये एवेन्यू है 17 एवेन्यू। ये प्रीसेंट 58 से यानी कि जो पैराडाइज से आ रही है प्रीसेंट 58 की तरफ से आएगी। तो प्रीसेंट 15B को क्रॉस करती हुई उसके ऊपर ब्रिज बन रहा है ताकि जो जिना एवेन्यू है वो डिस्टर्ब ना हो। ब्रिज के ज़रिए से ये आगे प्रीसेंट इस तरीके से जो एवेन्यू 17 है ये टूल प्लाज़ा जो सुपर हाईवे के ऊपर टूल प्लाज़ा है वहाँ तक ये जाएगी। तो ये जो है ये बड़ी ज़बरदस्त डेवलपमेंट है और मैं आपको रियल पिक्चर दिखा रहा हूँ। ये नवंबर 2018 की लेटेस्ट अपडेट वीडियो आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। ये ब्रिज बन रहा है जिना एवेन्यू के ऊपर, यानी कि बिल्कुल इस वक्त ये समझ लें एक मोनूमेंट है जिसके मेरे फ्रंट के ऊपर प्रीसेंट 27, ये वाला जो एरिया है ये प्रीसेंट 15, ये वाला जो एरिया जहाँ बिल्डिंग बनी हुई है, ये वाला जो एरिया जहाँ पे डेवलपमेंट हो रही है, ये कंस्ट्रक्शन जहाँ पे काम जारी है, डेवलपमेंट का काम जारी है, प्रीसेंट 27A। और ये प्रीसेंट 12 यानी प्रीसेंट 12 अली ब्लॉक का ये एरिया डेवलपमेंट वर्क मैं आपको दिखा रहा हूँ। नवंबर 2018 की लेटेस्ट अपडेट वीडियो आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। तो ये वो ब्रिज बन रहा है 17th एवेन्यू वाला जो कि पैराडाइज से आएगा, प्रीसेंट 58 से होता हुआ प्रीसेंट 15B से क्रॉस करता हुआ ये ब्रिज बन रहा है जिना एवेन्यू के ऊपर से होता हुआ ये 17th एवेन्यू जाएगा जो टूल प्लाज़ा को साथ जाके कनेक्ट हो जाएगा। ये बड़ी ही इम्पॉर्टेंट रोड है, आने वाले दिनों में इसका बहुत अहम किरदार होगा इस डेवलपमेंट के हवाले से। और ये बड़ी ही जो है तेज़ी के साथ यहाँ पे ये काम कर रहे हैं डेवलपमेंट का काम आपके सामने है। हमारा मकसद होता है कि हम आपको रियल पिक्चर से, रियल डेवलपमेंट से आगाह करते रहें वक्तन फ़वक्तन, और आप आगाह रहें अपनी डेवलपमेंट के हवाले से भी, अपने इन्वेस्टमेंट्स के हवाले से भी और bahriatown कराची की डेवलपमेंट के हवाले से भी। तो लिहाजा इस वक्त ये एवेन्यू 17 के ऊपर मैं आपको ये वीडियो जो दिखा रहा हूँ ये नवंबर 2018 की लेटेस्ट अपडेट वीडियो है। और ये जो पुल बन रहा है ये 17th एवेन्यू के ऊपर ये पुल बन रहा है, जिना एवेन्यू के ऊपर ये पुल बन रहा है जो कि प्रीसेंट 15, प्रीसेंट 27, प्रीसेंट 27A और प्रीसेंट 12 को बिल्कुल वस्त के ऊपर ये ब्रिज है। ये जो एरिया आपको दिखा रहा हूँ ये प्रीसेंट 4 प्रीसेंट्स हैं जिनका बिल्कुल ये वस्त है, मोनूमेंट है जिना एवेन्यू कमर्शियल के ऊपर। और एवेन्यू 17th है, ये 17th एवेन्यू जो कि सुपर हाईवे टूल प्लाज़ा पे जाके ये कनेक्टेड हो जाएगी इंशाल्लाह नियर फ्यूचर। काम आप इसका डेवलपमेंट का देख रहे हैं बड़ी तेज़ी से जारी है। मेरी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, इन्फॉर्मेटिव वीडियो है। कंस्ट्रक्शन का वर्क हम आपको, रियल पिक्चर हम आपको दिखाते रहते हैं वक्तन फ़वक्तन। ये हमारा एजाज़ है कि हम रियल पिक्चर्स दिखाते हैं आपको ताकि आप bahriatown कराची के डेवलपमेंट के हवाले से आगाह रहें। कोई भी प्लॉट ख़रीदना हो, बेचना हो, आप मुझसे कोई मशवरा करना हो तो मुझे ज़रूर कॉल कीजिए। मेरा नंबर आपकी स्क्रीन के ऊपर आवेज़ा है। फिर अगेन बताता चलूँ ये वाला जो एरिया है ये प्रीसेंट 12 है, अली ब्लॉक है। ये मेरे सामने जो प्रीसेंट देख रहे हैं ये प्रीसेंट 27A है। वो कॉर्नर वाला जहाँ पे घर बने देख रहे हैं ये प्रीसेंट 27 है और ये प्रीसेंट 12 है। ये जो सामने आप देख रहे हैं ये प्रीसेंट 12 है। तो और ये जो मोनूमेंट बन रहा है और ये जो ब्रिज बन रहा है ये प्रीसेंट 17th एवेन्यू के ऊपर ये ब्रिज बन रहा है जिना एवेन्यू कमर्शियल के ऊपर। 17th एवेन्यू का ये ब्रिज है जो कि टूल प्लाज़ा पे जाएगा डायरेक्टली ये पैराडाइज से आता हुआ प्रीसेंट 15B को क्रॉस करता हुआ। वो जो रोड है प्रीसेंट 15B को क्रॉस करती हुई ये जाएगी जो है टूल प्लाज़ा सुपर हाईवे के ऊपर जो टूल प्लाज़ा है उसके साथ ये कनेक्ट कर देगी ये 17th एवेन्यू। मेरी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। अल्लाह आप सबका हामी नासिर। अस्सलाम वालेकुम।